साथ साथ में जितने भी निचले इलाके हैं उसमें भी जो समस्याएं हैं लोगों की वो बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। आपको ये भी बता दें कि आधे हिंदुस्तान में लगातार बारिश का दौर जारी है। कई राज्यों में बारिश के दौर की वजह से नदी नाले उफान पर आ गए हैं और लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। ऐसे में हिमाचल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, एनसीआर के साथ साथ जम्मू कश्मीर, पंजाब, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बारिश का अलर्ट जारी है। कुदरत के कहर की सबसे ज्यादा मार पंजाब और हिमाचल में तक दिखाई दे रही है। देश में आफत काल, मुसीबत का अंबार,